सीताजी पूछे रे लक्ष्मण के रामाधवान ए जी कैसे बुलावो बड़ा धर्मनी ए बात रे अंतर ना पड़ जावे स्वामी राजा अलजा सीताजी पूछे रे सती लक्ष्मण चांदों ने सूरज रे ऐसे दी दोनों आकाश रे बीज रे धर्मनी रे तू वीरा इन्हें जाने हरिजन वीरला काचो रे पारो रे ए लक्ष्मण ने जान जो ए हम काचो रे पारो रे लक्ष्मण आने जान जो तन देवा देवा भी पात्र घना छोटा रे ए वस्तु बहु मोटियूं पात्र बहु छोटा रे ए वस्तु घनी मोटियूं की तो ठाम विनानी कदी नो हेराय रे सीताजी पूछे रे लक्ष्मण के रामाधवान कई संभलावो प्रभु बड़ा धर्मनी मने बात रे अंतर ना पर्दा रे स्वामी राजा अलजा घरडानी नार रे सीताजी हसे रे ए जदी रानी रुखामणी तमे जारे थाशो रे रानी जो में रुक्षमणी अने लक्ष्मण लेसे यादव कुल अवतार रे अमे जारे
बात रे पूरब थी पश्चिम मारे यदि रामा पीर कटाटिया अरे हुआ गाई लक्ष्मण घर अवतार रे बालनाथ शरणे रे रामा पीर गुरु बालनाथ शरणे रे पीर रामदेव बोलिया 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 रे बोलिया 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 कहीं लखनो आधार रे पिताजी पूछे रे